सो गाइज नॉर्मली आप अपनी डेली लाइफ में वॉशिंग मशीन का यूज़ कपड़े वगैरह धोने के लिए तो करते होगे, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर चालू वॉशिंग मशीन में पत्थर डाल दिया जाए तो क्या होगा। सो गाइज इस एक्सपेरिमेंट को किया है मिस्टर इंडियन हैकर यूट्यूब चैनल वालों ने। इन्होंने सबसे पहले वॉशिंग मशीन को चालू कर लिया, उसके बाद इसमें जो है एक बड़ा सा पत्थर डाल दिया। सो गाइज जब इसमें वॉशिंग मशीन में पत्थर डाला जाता है तो उसके बाद आप देख सकते हो कि वॉशिंग मशीन का क्या हाल होता है। आपकी स्क्रीन पर सब कुछ आप देख सकते हो।